हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो फ्रेंड्स, आज भी हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं एक चैलेंजिंग वीडियो और बहुत सारा रिक्वेस्ट आ रहा है, तो हम सबके ऊपर वीडियो बनाएंगे। थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। तो आज का जो चैलेंजिंग वीडियो है वो भी तो आप लोग का मतलब थंबनेल देखे तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि किस चैलेंज की बात कर रहे हैं। जी हाँ, आज भी हम बनाएंगे कॉफिंग चैलेंज के ऊपर वीडियो। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आज का ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। आप लोगों का कमेंट देख के मुझे वीडियो करने का जो एनर्जी है वो और भी बढ़ जाता है। तो चलिए गाइस, आज का ये छोटा सा वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं वीडियो, और नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। मतलब कल की जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है उस पर मिलते हैं, ठीक है। तब तक के लिए बाय।